Hi guys, what's up? Today I'm gonna teach you idioms and phrases beginning with letter B. So let's start. By hook or by crook. By one means or another. He is determined to obtain first division in his class. By hook or by crook. You have to correlate this picture with this example, so you will remember this idiom for a long time. And I want to tell you, idioms have always two meanings. One is literally meaning and another is hidden meaning. Here we have to remember both the meanings. Because if we remember this meaning, literally meaning, then we remember this is hidden meaning, which is his counter. So here is by hook or by crook. It means by one means or another. He is determined to obtain first division in his class by hook or by crook. Hook this or hook is this. And another idiom related hook is off the hook. Off the hook, yani ki out of trouble. That's it. Out of trouble. Okay. So this video will cover all the idioms and phrases beginning with B. Almost all. Second, bear the brunt of, to bear the main shock of. The poor have to bear the brunt of increasing prices. Brunt yani ki yahan pe likha hai wo. So poor have to bear the brunt of increasing prices. Bail the cat. To take the first step at personal risk. Many people can boast their bravery, but very few can bail the cat. Here, who bailed the cat? Guys, you have to correlate these things, this picture. You have to understand this picture and try to. This picture is first meaning. Yani ki? Literally meaning, and this is hidden meaning. Okay, so another, bid defiance, to ignore. Rohan bid defiance to his father's wish of becoming a doctor and instead of become an engineer. Bid defiance, to ignore. Bid defiance, to ignore. Then blow one's trumpet. Blow one's trumpet. This is trump. I will not tell you about this. No, I will not describe the pictures, or I will not make this video long, because we have to understand. You have to understand because these idioms and phrases are so easy. So I think no need to describe anything. You will understand. I know that, because if you are preparing comparative exam, so you know the things. It's simple, guys. Blow one's trumpet. Why I have put this picture here? Because his name is Trump, Donald Trump. So this idiom is, we can remember by this picture. Blow trumpet, to praise oneself. And here I wish, or I would like to tell, oneself means his, her, theirs,
like that. Anything can come here oneself. Example is, no one likes to talk to those who are always blowing their own trumpet. No one likes to talk to those. यानी कि हमारे जो देखें यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि हमारे दोस्त होते हैं जो अपने ही गाते हैं, तो हमें उनसे हम उनसे दूर रहते हैं क्योंकि वो अब पता है. चलो, break the news to give bad news. Break the news to give bad news. He broke the news of her husband's death very gently, so as to lessen the intensity of shock. That's it. Next, break the news to give the bad news. To give bad news. Burr a hole in one's pocket. Here, once means can come like this here. Hits, hers, theirs, like that. But once it's possessive. Okay, burn a hole in one's pocket. Money spent quickly. One, two, spendthrift only burns a hole in his pocket. Next. Bury the hatchet. Bury the hatchet. This is a hatchet. And this is burite. Bury the hatchet. To make peace. Example, India and Pakistan must bury the hatchet to bring about peace to the region. Okay. You understand this. Look at this. How much is... It is easy. India and Pakistan must bury the hatchet to bring about peace to the region. So I will give one hint or trick how to remember. You have to make many examples, or you have to create like that, you know, bury the hatchet. You can say, दो दोस्त थे, उनका झगड़ा हो गया, अब उन्होंने क्या किया? Bury the hatchet किया. यानी कि अब उन्होंने सुला कर दिया. दोस्त हो गए फिर से. इस तरह से आपको वो समझना है, आपको खुद से ट्राई करना है और हो जाता है. हमने खुद ने देखा है पहले, कभी सुना है, कभी देखा है टीवी पे, तो उससे हम कोरिलेट करना चाहिए. क्योंकि अगर आप उस चीज़ से अगर एक कोरिलेट करोगे तो आप एग्ज़ाम में भूल नहीं पाओगे बहुत आसानी से. अगर आप यही देखोगे कि बरी द हैचेट, बरी द हैचेट यानी कि ठीक है. सो नेक्स्ट, बिसाइड वन सेल्फ. बिसाइड वन सेल्फ टू फील एक्सेसिवली, और हियर बिसाइड वन सेल्फ टू लूज वन सेल्फ कंट्रोल. यानी कि देखिए यहाँ पे आपको एक लड़की दिख रही है, इन्होंने क्या किया है, अपना कंट्रोल खो दिया है, बहुत एक्साइट हो रही है. यानी कि बिसाइड वन सेल्फ हैव मीनिंग यानी कि कंट्रोल खो देना, कहाँ कहाँ विथ जॉय कंट्रोल खो दिया इन्होंने जॉय से, और विथ एंगर ये भी है. तो इधर क्या हुआ है, इनकी जो पत्नी है उमर चुकी है, इसलिए बहुत ही वो एक्सेसिवली एक्साइट हो रहा है, कंट्रोल खो दिया. ड्यू टू एक्सीडेंटल डेथ ऑफ हिज वाइफ ही वॉज बिसाइड हिमसेल्फ विथ ग्रीफ. और बिसाइड वन सेल्फ यानी ओवरकम विथ वरी ग्रीफ और एंगर डिस्ट्रॉट शी वॉज बिसाइड हरसेल्फ विथ रेज. बिसाइड हरसेल्फ विथ रेज. ओके, नेक्स्ट, बैड ब्लड. बैड ब्लड इफ यू सी, और इफ हैव, अगर आपने देखा है WWE, और दिस इज WWE, तो उसमें बैड ब्लड मैचेस थे. ब्लड, बैड ब्लड यानी कि बिटर रिलेशंस, इसका एग्जांपल है. तो इसी तरह से आपको कोरिलेट करना है. मुझे आपको मालूम है WWE क्या है, उसमें यह है बैड ब्लड इमेज, यानी कि बैड ब्लड यानी क्या है, बिटर रिलेशंस. द रियोट्स हैव क्रिएटेड बैड ब्लड बिटवीन टू कम्युनिटीज इन इंडिया. द रियोट्स हैव क्रिएटेड बैड ब्लड बिटवीन द टू कम्युनिटी
कम्युनिटीज इन इंडिया, यानी कि ये जो कोई रिवोट हुआ है उसने क्या कर दिया, बिटर रिलेशन कर दिया, किस में, दो कम्युनिटीज ऑफ इंडिया में, तो हो गया, इजी है। उसके बाद ब्लैक एंड ब्लू टू बीट मर्सलेसली, अगेन दिस इज फ्रॉम WWE, बिकॉज आई एम WWE, सो गाइस there are so many idioms and phrases from WWE, because WWE is because this is I like to watch. Tomorrow is Fastlane. Tomorrow's date is 11th March 2017. Tomorrow, Fastlane. तो देखिए ब्लैक यानी कि टू बीट मर्सलेसली, देखिए यहाँ पे एग्जांपल देखिए क्या है, द थीफ वॉज बीटन ब्लैक एंड ब्लू बाय द पोलिस, यानी कि चोर को क्या किया इस पोलिस ने, क्या किया ब्लैक एंड ब्लू किया, यानी कि बहुत मारा उसके ऊपर, दया नहीं कि इतना मारा, यानी कि ब्लैक एंड ब्लू टू बीट मर्सलेसली उसने दया किया क्या नहीं, यानी कि ब्लू ब्लैक एंड ब्लू, ओके। सो नेक्स्ट ब्लू ब्लड, देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, ऐसे देखिए यहाँ पे क्या है ब्लू ब्लड और यहाँ क्या है ब्लैक एंड ब्लू, तो मैंने जो idioms है वो आगे पीछे करे, यानी कि याद रखने में आसानी हो, क्योंकि हम डिस्टिंग्विश कर पाए इसका मीनिंग क्या है उसका मीनिंग क्या है, तो हम आसानी से याद रख सकते हैं। तो इसका क्या है ब्लू ब्लड, यानी कि जो हमारा ब्लड है ब्लू, क्योंकि अरिस्टोक्रेटिक ब्लड, अरिस्टोक्रेटिक यानी कि अमीरों का खून, दो देखिए यहाँ पे एग्जांपल क्या है, दो माय फ्रेंड हैज ब्लू ब्लड, एट हर कंडक्ट इज वेरी मीन एंड वल्गर, दो माय फ्रेंड हैज ब्लू ब्लड एट हर कंडक्ट इज वेरी मीन एंड वल्गर, यानी कि मेरी जो फ्रेंड है उसका जो ब्लड है वो बहुत खानदानी है, बहुत अच्छे घराने से है, लेकिन उसका जो कंडक्ट है, कंडक्ट यानी कि बिहेवियर है, वो वेरी मीन और वल्गर है, ओके ठीक है। बॉर्न विथ सिल्वर स्पून, ये जो बच्चा है, यानी कि देखो मीडियम क्या है, बॉर्न विथ सिल्वर स्पून, यानी कि टू बॉर्न इन अ रिच फैमिली, जो बच्चा है इसके हाथ में क्या है सिल्वर स्पून है, तो ये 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 किस लिए, यानी कि याद हो जाए हम अगर इसको, बॉर्न विथ सिल्वर स्पून यानी कि टू बॉर्न इन अ रिच फैमिली, माय फ्रेंड डज नॉट हैव टू वरी अबाउट स्पेंडिंग एनी अमाउंट ऑफ मनी एज She is born with silver spoon in her mouth. यानी अब मीनिंग नहीं बताऊंगा, आप समझ जाएंगे खुद ही, अगर समझ में ना आए तो फिर वीडियो को आप फिर से देख सकते हैं। Beat about the bush. This is a bush and these guys are beating this bush. यानी कि to talk in a round manner. देखिए हिंदी में या मराठी में किसी भी, हमने ये जो idioms and phrases है हमने पढ़े हैं अपने अपने लैंग्वेज में, मेरी लैंग्वेज है मराठी, मैंने पढ़ा है, यानी कि क्या बोलते हैं मराठी में, क्या बोलते हैं कि मुद्द्यावर ये है, काही भी बोलू नको, इकड़े तिकड़े जाऊ नको, मुद्द्यावर ये, तो हिंदी में क्या बोल सकते हैं, हिंदी में बोल सकते हैं कि अब बीट अबाउट द बुश, यानी कि मुद्दे पे आ, इधर उधर मत घुमा बात को, तो ऐसे आपको मालूम है इसलिए मैं ज़्यादा नहीं बताऊँगा। बीट अबाउट द बुश, बीट अराउंड द बुश, ओके एग्जांपल, वी हैव ऑलवेज कम टू द पॉइंट एंड शुड नॉट बीट अबाउट द बुश, दैट्स इट। Beat there. देखिए इसका मीनिंग beat about the bush and beat there.
सेम है, इसीलिए मैंने इसको आगे पीछे रखा है। देखिए बिट यहाँ क्या कर रहे हैं, बुश को बिट कर रहे हैं, तो यहाँ क्या कर रहे हैं, एयर को बिट कर रहे हैं। एयर को बिट करने हैं यानी कि फिर भाई तू मेक यूजलेस एफर्ट्स, एफर्ट तो कर रहे हैं, पढ़ाई तो कर रहे हैं लेकिन सक्सेस नहीं मिल रहा, यानी कि वो कुछ ना कुछ ऐसे एफर्ट्स कर रहे हैं जिसकी वजह से उनको सक्सेस नहीं मिल रहा, यानी कि यूजलेस एफर्ट्स, यानी कि बीट देयर। एग्जाम्पल, सम स्पीक्स मेयरली बीट द एयर इन स्पीच वाइल प्रीचिंग, यानी प्रीचिंग यानी कि भाषण करना, यानी बीट देयर, बीट देयर यानी यूजलेस एफर्ट्स इन स्पीच वाइल प्रीचिंग, बिल्ड द कैसल इन द एयर। फिर से मैं आपको बताता हूँ जो तीन फ्रेजेस हैं हम उसको याद रख सकते हैं। देखिए इसको क्या, बीट अबाउट द बुश, बीट द एयर, एंड थर्ड इज बिल्ड द कैसल इन एयर। देखिए ये जो कैसल है वो कहाँ पे है, एयर में है। तो टू मेक विजनरी स्कीम, टू मेक विजनरी स्कीम, हम इसको डे ड्रीम भी बोल सकते हैं, डे ड्रीम। ओके, एग्जांपल, मैनी पीपल हु लिव इन ड्रीम्स बिल्ड कैसल इन द एयर डू नॉट एंड डू नॉट सक्सेसफुल इन लाइफ। अपनी बहुत आपके दोस्त के होंगे वो डे ड्रीम करते हैं, कुछ काम वाम नहीं करने का और खाली सपने देखना, डे ड्रीम कर रहे हो, ठीक है। ब्रेक द आइस, यहाँ पर देखिए डोनाल्ड ट्रंप है, ओबामा आए हैं और ये ब्रेक द आइस, यहाँ पे हम अच्छी तरह से, तो ये जो बच्चा है, यानी कि बहुत सारे बच्चों से होता है कि वो प्रपोज नहीं कर पाते अपने, यानी कि जिसको वो चाहते हैं उसको प्रपोज नहीं कर पाते, तो एक पॉइंट ऐसा आता है कि वो बच्चा उसको प्रपोज करता है, तो वो क्या हो गया, ब्रेक द आइस। इन एग्जाम्पल देखिए, इन द मीटिंग राजेश ब्रोक द आइस एंड सजेस्टेड द प्लान टू सॉल्व द प्रॉब्लम, यानी क्या हुआ मीटिंग में, राजेश जो था उसने क्या किया, ब्रेक द आइस, बहुत हुआ अब मैं बताऊंगा क्या करना है, तो उसने क्या किया, ब्रेक द आइस। नेक्स्ट, ब्रिंग टू बुक यानी कि पनिश टू कॉल टू अकाउंट। यहाँ पर देखिए एक जो माँ है अपने बच्चों को डांट रही है, यानी कि ब्रिंग टू बुक, इसने कुछ तो गलत किया हुआ इसलिए वो डांट रही है। ब्रिंग समवन टू बुक टू पनिश समवन व्हेन दे हैव डूइंग रॉन्ग। ओके, इसका एग्जांपल, द मैनेजर वाज बॉट टू बुक, ब्रिंग का पास्ट फॉर्म, बॉट टू बुक फॉर हिज निग्लिजेंस, दिस इज ब्रिटिश फ्रेज bring to book to punish someone or to make them explain their behavior publicly when they have done something wrong. If policemen have lied, then they must have brought to book. Okay, next, bit or peace of mind, yani ki to scold, हम इसके साथ रिलेट कर सकते हैं, ब्रिंग टू बुक और बिट और पीस ऑफ वंस माइंड टू स्कोल्ड। यहाँ पर देखिए फादर है अपने बच्चों के क्या कर रहे हैं, टू स्कोल्ड कर रहे हैं और दे आर गिविंग अ पीस ऑफ माइंड। एग्जांपल, माय फादर रोट टू माय ब्रदर गिविंग अ पीस ऑफ हिज माइंड अबाउट हिज इंसल्टिंग कंडक्ट। कंडक्ट यहाँ पर देखिए पिछली बार भी आ रहा है, यहाँ भी आ गए, कंडक्ट यानी कि बिहेवियर। ओके, नेक्स्ट, ब्रीथ वंस लास्ट यानी कि टू डाई, ब्रीथ यानी कि श्वास लेना और वंस लास्ट यानी कि आखिरी का श्वास लेना और मर जाना। यहाँ पे क्या है, एग्जांपल देखिए, ही ब्रीथ्ड हिज लास्ट इन द प्राइम ऑफ हिज लाइफ। ओके, with a loud cry Jesus breathed his last. Next, backstairs influence, yani ki by
अनफेयर मीन्स देखो एस एस सी में क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है एस एस सी में, यही हो रहा है सब कुछ, सेटिंग हो रही है ना, तो उसको क्या बोलेंगे हम, बैक स्टेयर्स इन्फ्लुएंस बाय अनफेयर मीन्स. दिस डेज मेनी पर्सन आर गिवन गुड पोस्ट थ्रू बैक स्टेयर इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस फ्रॉम एन इग्नोबल, इग्नोबल यानी कि नीच, पाजी सोर्स, इग्नोबल यानी कि नीच और पाजी सोर्स, टिपिकली वन दैट इज सीक्रेट. ये देखिए चीटिंग कर रहा है बच्चा, यानी कि क्या कर रहा है, बैक स्टेयर्स इन्फ्लुएंस यानी कि बाय अनफेयर मीन्स, ये पास हो रहा है एग्जाम कैसे, बाय अनफेयर मीन्स और बैक स्टेयर इन्फ्लुएंस. नेक्स्ट बर्ड्स आई व्यू यानी कि कंसाइज व्यू. देखिए हमको क्या करना है कि कंसाइज व्यू, यहाँ पे देखिए कैसे दिख रहा है, कंसाइज दिख रहा है, जैसे कि बर्ड्स होती है वो, या ईगल होगा तो वो ऊपर से दिखता है, उसको उसका जो प्रे होता है आसान से दिख जाता है क्योंकि वो कंसाइज व्यू में होता है. एग्जाम्पल देखिए, वी हैड अ बर्ड्स आई ऑफ द होल फेयर फ्रॉम द टॉप ऑफ द जायंट व्हील. ओके नेक्स्ट, बोल्ट फ्रॉम द ब्लू, ब्लू यानी कि क्लाउड और हम बोल सकते स्काई, और बोल्ट यानी कि विज और विजेज समक, बोल्ट दिस इज स्काई एंड दिस इज बोल्ट, और बोल्ट ये भी है आपको मालूम होगा. एग्जाम्पल, द न्यूज ऑफ द हजबेंड्स डेथ इन द एयर क्रैश केम टू हर एज बोल्ट फ्रॉम द ब्लू. ओके नेक्स्ट, बर्न वंस बोट यानी कि ब्रिजेस, और हम उसको बोल सकते हैं बर्न वंस ब्रिजेस, ब्रिज और बोट्स, पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, पॉइंट ऑफ नो रिटर्न. यहाँ पर देखिए अगर ये यहाँ हम बोट में है और बोट जल गई तो ये फिर होम अपने घर पे नहीं जा पाएंगे क्योंकि बोट जल गई है, यानी कि पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, बर्न वंस बोट और ब्रिजेस, बर्न वंस ब्रिज. ओके, वी हैड बर्नड, एग्जांपल देखिए, वी हैड बर्नड अवर बोट्स बाय डिक्लेयरिंग दैट वी वेयर नॉट गोइंग टू साइंस सिटी बीटी. इसका मीनिंग देखिए फिर से, डू समथिंग विच मेक्स इट इम्पॉसिबल टू रिटर्न टू अर्लियर स्टेट, दैट्स इट. बाय द बाय, यहाँ पे देखिए बाय एंड द बाय यानी कि बाय द वे, बाय द वे. एग्जांपल, बाय द वे व्हाट इज योर एज. ओके, यहाँ पे देखिए बाय एंड बाय यानी कि स्लोली, ये देखिए ये बॉडी बिल्डर बनता जा रहा है, हल्लो हल्लो होता जा रहा है स्लोली. एग्जांपल, ही इज रिकवरिंग बाय एंड बाय आफ्टर लॉन्ग इलनेस. देखो ये इल था, अच्छा होगा दूसरे वीक में, तीसरे वीक में, चौथे वीक में, ऐसा या महीने में, बाय एंड बाय यानी कि ग्रेजुअली. नेक्स्ट, बी अप टू यानी कि टू बी इक्वल टू, बी अप टू व्हाट यू अप टू, हम बोलते हैं कि अप टू व्हाट एक्सटेंट यू कैन डू दिस यानी कि इक्वल टू, ही इज अप टू ऑल द ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड टू गेन हिज ओन, टू ग्राइंड हिज ओन एक्स. ये भी एक idiom and phrase है, ग्राइंड हिज ओन एक्स यानी कि वो फायदा, अपना फायदा के लिए उसको मालूम है, He is up to all the tricks of the trade to grind his axe. Okay. Next, bated breath. Bated यानी कि bait यानी कि हम bait लगाते हैं वैसे, और bated breath यानी कि वो जो breath है वो bated, क्योंकि in anxiety और expectancy अब क्या होगा मालूम नहीं, in anxiety. Example, the fate of the match hung in balance and everybody waited for the result with bated breath. Next,
बैंडी वर्ड्स, बैंडी बैंडी यानी कि रैंगल, हम रैंग बोल सकते हैं इसको, बैंडी, टू रैंगल और टू आर्ग्यू, बैंडी वर्ड्स यानी कि बुरे शब्द कह सकते हैं, या मतलब कि ये क्या कर रहा है, इसको गाले दे रहे, बुरा शब्द यानी कि बैंडी वर्ड्स, ये देखिए फाइट कर रहे हैं लोग। आपको कोरिलेट करना है इन चीज़ों को, मैं ज़्यादा इसको ये नहीं करूँगा, आप पॉज कर सकते हैं इस वीडियो को और देख सकते हैं, क्योंकि मैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कवर करना चाहता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि बहुत 50 से 55 idioms and phrases है, तो इसीलिए। और आपको, आप इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इसका मीनिंग क्या होगा, obedient children don't bandy words with their parents when they are advised. Bandy words. Next, beyond one's bonnet. Bonnet यानी कि जो कार होती है हमारी उसके ऊपर मक्खी, बहुत छोटी होती है मक्खी, लेकिन to be fussy, इसका मीनिंग क्या, to be fussy, example देखिए, फंसी यानी कि शुल्लक, शुल्लक कारणों से फाइट करना या बड़बड़ करना। एग्जाम्पल, सी सीम्स टू हैव अ बी इन द बॉनेट बिकॉज शी इज ऑलवेज फाइंडिंग फॉल्ट्स विद अदर्स, बी इन द बॉनेट। ओके, नेक्स्ट, बाइट द डस्ट यानी कि हम बोलते हैं धूल चकाना, तो यही है, टू बी डिफिटेड, और बाय द डस्ट यानी कि टू एंड इन फेल्योर और टू फेल और टू डाई। अब मैं इसको डिस्क्राइब नहीं करूँगा, आप समझ सकते हो। एग्जाम्पल, पाकिस्तान हैड टू बाइट द डस्ट इन द फाइनल ऑफ द वर्ल्ड कप, यानी कि पाकिस्तान को इंडिया ने और कोई कंट्री ने फाइनल वर्ल्ड कप में क्या किया, बाइट द डस्ट, धूल चकाई, ठीक है। नेक्स्ट, ब्लू स्टॉकिंग, ब्लू स्टॉकिंग यानी कि एजुकेटेड है बट वो पेडेंटिक लेडी, एजुकेटेड बट पेडेंटिक लेडी यानी कि वो तो एजुकेटेड है बट उसका वो घमंड करती है, उसको बोलते हैं पेडेंटिक। ब्लू स्टॉकिंग यानी कि देखिए ये लेडी है, अब ये मैं बताऊंगा नहीं, आपको कोरिलेट करना है, इसीलिए बोल रहा हूँ। एग्जाम्पल देखिए, नोबडी लाइक्स टू मिक्स विथ हर बिकॉज शी इज अ ब्लू स्टॉकिंग, बिकॉज शी इज अ ब्लू स्टॉकिंग, स्टॉकिंग यानी कि इसको बोलते हैं स्टॉकिंग, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, बुक वर्म, पुस्तक कीड़ा हम बोलते हैं उसको, पुस्तक कीड़ा, तो देखिए मैंने कहा था कि देखिए कीड़ा है, क्या कर रहा है, बुक्स पढ़ रहा है, यानी कि जो बच्चे खाली बुक्स का ही नॉलेज लेते हैं उसको हम, या बुक्स ज़्यादा पढ़ते हैं उनको हम बोलते हैं बुक वर्म, यानी कि उसका हिडन मीनिंग देखिए, अ पर्सन इन द हैबिट ऑफ पोरिंग ओवर बुक्स। एग्जाम्पल, ही हैज नो टाइम फॉर सोशल एक्टिविटीज बिकॉज ही इज बुक वर्म। ओके, नेक्स्ट, ब्रिज डाउन द हाउस, ब्रिंग डाउन द हाउस, रिसीव अप्लॉज, ये जो कैट है इन्होंने क्या किया है, ब्रिंग डाउन द हाउस यानी कि रिसीव अप्लॉज, यानी कि द कैट हु ब्रॉट डाउन द हाउस। एग्जाम्पल, दो इट वॉज हिज मेडन स्पीच, मेडन स्पीच यानी कि मीडियम, मेडन यानी कि मीडियम स्पीच, ही ब्रॉट डाउन दिस हाउस बिकॉज हिज ऑरेटरी स्किल। ओके, नेक्स्ट, ब्रो बिट, बिट यानी कि मारना, ब्रो यानी कि हम बोल सकते हैं इसको आईब्रो, ये है आईब्रो। ओके, तो आईब्रो से बिट करना यानी कि टू बुली, बुली यानी कि यहाँ पे मीनिंग है आप देख सकते हैं। एग्जाम्पल, द प्रेसिडेंट ऑफ द कॉलेज इंडियन ऑलवेज ट्राइज टू ब्रो बिट द स्टूडेंट्स अपोज टू हिम। ओके, नेक्स्ट, बैड एग यानी कि अ वर्थलेस। एग्जाम्पल, He comes of a noble family, but he himself is a bad egg. और दूसरा एक है एगॉन, एगॉन means urge somebody, or provoke somebody, or instigate somebody,
instigate. Okay, next, beside the mark. अब ये जो mark है इसके beside है ना ये arrows, तो इसको हम बोलेंगे beside the mark, यानी कि relevant, relevant नहीं है. Example है nobody agreed with him because his argument were beside the mark. Okay, next, burn one's finger to get into trouble. To get into trouble, burn one's finger, yani to get into trouble. Example, those who interfere in the affairs of others often burn their fingers. Next, brown study, yani ki revive or daydream. Brown study, yani ki ye noun hai. The condition of being so lost in solitary thought as to be unaware of one's surroundings or absent. Daydreaming, muse, revive, study or trance. यानी कि अपने ही दुनिया में रहना, उसको सकते हैं हम brown study. Example, he could not follow the significance of my offer. He was in brown study. ये देखिए है brown study. Next, bank on, यानी कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, bank on, depend on, count on. Example, the rich always bank on money to get things done. Bank on, depend on, count on. Depend on तो मालूम है, count on भी वही है. Next, blaze the trail, blaze. ब्लेज यानी कि आग लगाना, और यह है ट्रेल, यह है ट्रेल. एग्जाम्पल, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ब्लेड द ट्रेल. सुरेंद्रनाथ बनर्जी ब्लेज्ड द ट्रेल ऑफ इंडियन नेशनल मूवमेंट. यह है सुरेंद्र बनर्जी, इन्होंने क्या किया, इंडियन नेशनल मूवमेंट की ब्लेज ट्रेल, यानी कि स्टार्ट मूवमेंट. बुल इन चाइना शॉप, वन हु कॉजेस डैमेज, वन हु कॉजेस डैमेज, बुल इन शॉप. एग्जांपल, मोस्ट ऑफ द लीडर्स ऑफ द फ्रीडम स्ट्रगल हैव प्रोवाइडेड हैड प्रूड बुल्स इन चाइना. ओके, नेक्स्ट, by the rule of thumb, by the rule of thumb, देखिए राजा, according to the practical experience. Example, in our time business was run by the rule of thumb. Next, big draw, big draw यानी कि a huge attraction. एग्जाम्पल, ये देखिए ह्यूज अट्रैक्शन है, कितना बड़ा ड्रॉ किया है, तो ह्यूज अट्रैक्शन. द मैच बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान इज अ बिग ड्रॉ, यू नो दैट. नेक्स्ट, ब्रोकन रीड, ब्रोकन रीड, रीड यानी कि इसको बोलते हैं हम रीड, और ये है रीड, ब्रोकन रीड, सपोर्ट दैट फील्ड. अगर ये रीड है, अगर ये ब्रोक हो जाए तो क्या हो जाएगा, सपोर्ट जो है वो फेल हो जाए. एग्जाम्पल, व्हेन ही नीडेड हेल्प हिज फ्रेंड प्रूव्ड अ ब्रोकन रीड, यानी कि सपोर्ट, ही वाज थिंकिंग माय फ्रेंड विल सपोर्ट मी, बट एट द एंड व्हाट हैपन, दे डोंट, दे डिड नॉट गिव सपोर्ट टू हिम. नेक्स्ट, स्किन ऑफ टीथ, बाय द स्किन ऑफ टीथ यानी कि नैरोली, नैरोली यानी कि स्किन, ये देखिए टीथ है, इसको स्किन कहाँ है, यहाँ पे ये स्किन कितने हैं, बहुत छोटे से, नैरो है, नैरो. एग्जाम्पल, ही एस्केप्ड डेथ इन द एक्सीडेंट बाय द स्किन ऑफ टीथ. वो बाल बाल बच्चा, तो हम उसको बोल सकते हैं बाय द स्किन ऑफ टीथ. नेक्स्ट, बोन ऑफ कंटेंशन यानी कि कॉज ऑफ क्यूरल, यानी कि जो झगड़ा हुआ है उसका जो जड़ है, हम बोल सकते हैं बोन ऑफ कंटेंशन. यानी कुत्ते हमेशा तो कुत्ते हमेशा झगड़ते क्यों हैं, कॉज ऑफ दिस बोन, तो इसे कोलेट करने का बोन ऑफ कंटेंशन.
कॉज ऑफ क्यूरल, इसका इसके जैसा ही फ्रेज यहाँ पे, एन आर्क फुल ऑफ डिस्कॉर्ड यानी कि कॉज ऑफ क्यूरल। ओके एग्जांपल देखिए, टेंशन यानी कि कंपटीशन और फाइट। एग्जांपल, सिंस इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस कश्मीर प्रॉब्लम हैज बीन अ बोन ऑफ कंटेंशन बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। नेक्स्ट, बर्न कैंडल एट बोथ एंड्स यानी कि स्कॉन्डर उधड़पट्टी, बर्न कैंडल बोथ एंड। एग्जांपल, आफ्टर द डेथ ऑफ हिज फादर ही इज बर्निंग कैंडल एट बोथ एंड्स। नेक्स्ट, बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स यानी कि रेगुलरली। एग्जांपल, If we study by fits and starts, we can never be successful in our exams. यानी कि छोड़ देना करना यानी कि ऐसा स्टडी ऐसा नहीं करने का, ठीक है, by fits and starts नहीं करना, irregular study नहीं करने का। Next, by dint of यानी कि by force of, dint इसको बोलते हैं dint। Example, she achieved success in life by dint hard work. Next, blow hot and cold need to speak in favor and against at the same time। Example, do not trust those who blow hot and cold in the same time। And if you like this video, please like and share, and do not forget to subscribe my channel. This is my first video. If you like, comment, or if you don't like, also comment, so I will improve next time. And this video covers almost 50 idioms and phrases with pictures, so that you can imagine yourself or you can understand very fastly. You don't need to find pictures on Google, or no need to watch any other videos. So thanks to watching.